السلام على الحسين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الشهداء والصديقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الشهداء المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين، وجعلنا وإياكم من الطالبين بصاره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. اللهم الأن قتلت الحسين وأولاده وأصحابه، ويا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. ميدان كربلا میں شام غریباں آ گئی. ایک کل کی رات تھی اور ایک آج کی رات ہے. گزرے ہوئے کل کی رات شب شہیداں تھی، آج کی رات شام غریباں. کل ہر بہن کے پاس بھائی موجود تھا، ہر بچی کے سر پہ باپ کا سایہ تھا، ازواج کے سہاگ سلامت تھے، خیمے لگے ہوئے تھے، فرش بچھے ہوئے تھے، چراغ جل رہے تھے، سروں پہ چادریں تھیں. اور یہ صرف 24 گھنٹے گزرے اور اتنی بڑی تبدیلی آ گئی کہ بہن بغیر بھائی کے رہ گئی، بچی یتیم ہو گئی، ازواج کے سہاگ اجڑ گئے، خیمے جل گئے، فرش لوٹ لیے گئے، چادریں چھین لی گئیں، اور سورج ڈوبا تو کربلا کے میدان میں اندھیرا. ہاں، جہاں پہ زینب اپنے لوٹے ہوئے گھر کو لے کے بیٹھی ہے وہاں پہ اندھیرا نہیں، وہاں روشنی. کیا کسی غیرت مند مسلمان کو خیال آ گیا اور اس نے سورج ڈوبتے ہی آگے بڑھ کے کہا کہ اے محمد کی نواسی، ہمیں پتا ہے کہ چھوٹے بچے اندھیرے میں ڈر جاتے ہیں، ہم یہ بچوں کے لیے چراغ لائے ہیں نا، یہ چراغ کی روشنی نہیں ہے، یہ جلتے ہوئے خیموں کی روشنی، جس روشنی میں زینب اپنے لوٹے ہوئے گھر کو لے کے بیٹھی بھی ہے. اور اگر یہ جملہ کہوں تو شاید 28 رجب سے اس کا ربط مل جائے. اپنے لوٹے ہوئے گھر کو لے کے بیٹھی بھی ہے اور اپنے بھائی سے کیے ہوئے وعدے کو پورا بھی کر رہی ہے. کئی حدیثوں کو ملا کر علماء 28 رجب کے حوالے سے بھائی اور بہن کی ایک گفتگو نقل کرتے ہیں. یقیناً یہ حدیث تو تاریخ میں نہیں ملے گی، یا مختلف حدیثیں. گورنر مدینہ نے حسین کو بلایا، حسین گئے اور واپس آئے. اس دوران سب سے زیادہ بے چینی اور بے قراری سے زینب کبریٰ مکان کے صحن میں ٹہل رہی. بار بار صحن میں جاتی ہیں، آسمان کو دیکھتی ہیں، خدا بندہ میرا بھائی تیری حفاظت، خدا بندہ زینب اپنے بھائی کو نہیں کھو سکتی ہے، دشمنوں کے درمیان میرا بھیا گیا ہوا ہے. زینب نے شکرانے کی نماز بھی مان لی. شہزادی، یہ تو تھوڑی دیر کے لیے میرا آقا گورنر کے محل کی جانب گیا تو آپ اتنی پریشان ہو گئی،
और जब कर्बला में आखिरी रुखसत के मौके पे हुसैन ने कहा था, ज़ैनब बहन आज 55 बरस का भाई और बहन का साथ छूट रहा है, मेरा आखिरी सलाम लो, तो इस बहन के दिल पे क्या कयामत गुजरी होगी। वापिस आए हुसैन, तारीख की रिवायतों को मिला के अपने अल्फाज में ज़ैनब ने घबरा के कहा, भैया खैरियत है, तुम्हें क्यों बुलाया गया था? हुसैन ने कहा, ज़ैनब यजीद नया हुक्मरान बना, हाकिम शाम मर गया और मुझसे यजीद की बैत तलब की गई, बहुत बड़ा जिहाद हुसैन को करना, और जैसा कि इस पहले अशरे में मैं बार बार कह चुका हूं, ये जिहाद हुसैन कर नहीं सकता जब तक कि ज़ैनब साथ ना हो, जब तक कि असगर साथ ना हो। ज़ैनब ने कहा, भैया क्यों बुलाया? जिहाद का आगाज हो रहा है हुसैन। एक मरतबा कहते हैं, ज़ैनब मुझसे यजीद की बैत मांगी गई। ज़ैनब ने घबरा के कहा, तो भैया तूने क्या जवाब दिया? हुसैन ने कहा, बता मैं क्या जवाब। ज़ैनब घबरा कर, भैया मुझसे पूछ रहा है, तू इमाम जमाना है, तू इमाम वक्त है, तू बता क्या जवाब दिया। हुसैन ने कहा, नहीं ज़ैनब, मैंने हर चीज में मशवरा लिया, बता मैं क्या जवाब। एक मरतबा ज़ैनब की घबराहट और बढ़ गई, भैया मुझसे पूछ रहा है, मुझमें और तुझमें क्या फर्क है? जो तेरा नाना है वही मेरा नाना है, जो तेरा बाबा है वही मेरा बाबा है, जो तेरी माँ है वही मेरी माँ है, जो दूध तेरी गिजा है वही मेरी गिजा था, जो खून तेरी रगों में है वही खून मेरी रगों में है। हाँ, अगर कोई फर्क है तो ये है कि हुसैन के सर पे अली का मामा है, ज़ैनब के सर पे ज़हरा की चादर है। क्या मेरा इम्तिहान ले रहा? हुसैन ने कहा, नहीं ज़ैनब, इम्तिहान नहीं लेना है, बड़े मरहले से गुजरना इसलिए पूछ रहा हूं। बस अब तो अली की बेटी को मदीने में जलाल आ गया, भैया ना कर दे, तू और यजीद की बैत करे ये कैसे मुमकिन है? हुसैन ने कहा, इनकार तो कर दूंगा लेकिन बड़ा जिहाद करना पड़ेगा। ज़ैनब ने कहा, कोई बात नहीं है, हम दोनों मिलकर ये जिहाद करेंगे, बता के क्या जिहाद करना है? हुसैन ने कहा, एक भी नहीं दो मैदान फतह करना है, एक कर्बला का मैदान है, एक शाम का मैदान है। ज़ैनब ने कहा, भैया हम दोनों मैदान फतह करेंगे, ऐसा कर, कर्बला का मैदान तू अपने जिम्मे ले ले और शाम का मैदान ज़ैनब के हवाले कर दे। मगर भैया जब कर्बला में तू जाएगा तो हर मंजिल पर बहन तेरे साथ तो होगी, जब शाम में ज़ैनब जाएगी तो क्या तू अपनी ज़ैनब के साथ चलेगा? शायद हुसैन ने कहा हो, ज़ैनब मेरा बदन तो ना सकेगा, वो तो कर्बला में रहेगा, मगर नोके नैजा पर मेरा कटा सर हर हर मंजिल पे तेरी सवारी के आगे आगे चल रहा होगा। ज़ैनब को शरीकतुल हुसैन इन्हीं रिवायतों के बिना पे कहते हैं, भैया कोई बात नहीं है, दोनों मैदान फतह करेंगे, कर्बला तेरे हवाले है, शाम मेरे हवाले है। और भैया काम तकसीम कर लेते हैं, तू मर्द है, खेमे के बाहर के काम तेरे लिए, मैं औरत हूं, खेमे के अंदर के काम मेरे लिए है। मुजाहिद को तैयार मैं करूंगी, घोड़े पे तू सवार कराएगा, मख्तल से लाशा तू उठा के लाएगा, सफ़े हज़ा बिछा के ज़ैनब खेमे में बैठेगी। भैया बच्चों को भी तकसीम कर ले, तू मर्द है, लड़के तेरे हवाले, मैं औरत हूं, लड़कियां मेरे हवाले। अब कयामत तक असगर कर्बला में तेरे साथ रहेगा और कयामत तक सकीना शाम में मेरे साथ रहेगी। और भैया लड़के तेरे हवाले, लड़कियां मेरे हवाले, असगर के गले में तीर लगेगा तो तेरी गोद में, और सकीना के रुखसार पे तमाचे लगेंगे तो मेरी गोद में। और यही वो मंजिल आ गई जहां ज़ैनब का जिहाद शुरू हुआ। 28 रजब से 10 मुहर्रम की से पहर तक ज़ैनब थी, और इधर हुसैन का सर नोके नैजा पे बुलंद हुआ, अब ज़ैनब ज़ैनब न रही, अब ज़ैनब ज़ैनब न रही, अब ज़ैनब कभी अब्बास बनी, अब ज़ैनब कभी अकबर बनी, अब ज़ैनब कभी हुसैन बनी। साइकोलॉजी के माहिरीन कहते हैं और हमारा तजुर्बा है कि तीन मुसीबतें ऐसी हैं कि किसी एक पर ये कोई एक मुसीबत आ जाए आदमी का दिमाग काम नहीं करता। अगर किसी का जवान बेटा मर रहा हो,
और आप गए उसके पास के डॉक्टर साहब जरा बताइए फला बीमारी का इलाज क्या है। वो कहेगा देखते नहीं हो मेरा 18 साल का जवान हाथ से निकला जा रहा, मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा, किसी और वक्त आना। कहा जाता है कि जब कहीं आग लग जाए अच्छे भले आदमी होशो हवास खो देते हैं। आप लॉयर के पास गए, फला मसले में कानून क्या कहता है। वो कहेगा दिमाग सही है, मेरा सारा घर आग में जल रहा, मेरी बच्चियां आग में जल रही, मेरे घर की औरतें आग में जल रही, मेरी समझ में कोई कानून वानून नहीं आता। और कहा जाता है अगर कहीं अर्थक्वेक या जलजला आ जाए आदमी माए औलाद को भुला देती है, मगर हमारा सलाम अली की इस बेटी ज़ैनब पर, हमारा सलाम अब्बास की इन बहन ज़ैनब पर। मैदान करबला में एक नहीं 18 लाशों के दरमियान खड़ी है, मैदान करबला में तमाम खेमे जल रहे, जलते खेमों के दरमियान है, मैदान करबला में जलजला, मगर सलाम उस शरीकतुल हुसैन ज़ैनब पर। किस तरह लुटे हुए घर को संभाल रही। जो जुमला अभी हुज्जतुल इस्लाम मौलाना इमरानी साहब ने कहा उसी जुमले को मैं उर्दू में भी दोहरा रहा हूं, किस तरह लुटे हुए घर को संभाल रही है। मेरा मजलूम आका सज्जाद तो कह गया तस्वीर टूट जाए तो जिस तरह दाने बिखर जाते हैं, मैदान करबला में हमारा घराना बिखर गया। कुछ लोग नहीं थे तो ये रिवायत दोहरा दूं, मदीने में किसी ने पूछा था मौला जब आखिरी खेमा जला तो आपके घराने की क्या हालत थी, मौला के हाथ में तस्बीह थी। कहा अगर ये तस्बीह टूट जाए तो किस तरह से दाने जमीन पे बिखर जाते हैं। हमारा घराना करबला में बिखर के रह गया। और एक बार अंधेरा छाने लगा, शाम गरीबा आने लगी, ज़ैनब ने कुलसुम से कहा कुलसुम बहन ज्यादा जहमत नहीं देना है, बहुत रात हो गई, शाम गरीबा की मजलिस इतनी लंबी नहीं होती है, बस ज्यादा जहमत नहीं देना है, आखिरी दो या तीन जुमले। ज़ैनब ने कहा कुलसुम बहन जब खेमे जले थे, जब घोड़े दौड़े थे, जब बच्चों के रुखसार पे तमाचे लगे थे, जब बच्चियों के बदन पे कोड़े मारे गए थे, जब बीबियों के सर से चादर छिनी थी, तो ये सारे बच्चे घबरा के भागे थे। आओ आओ इन्हें जमा करें, आओ इन्हें लेके आए। हमारा सलाम उस कुलसुम पर, हमारा सलाम अली की बेटी ज़ैनब पर। ये वो ख़वातीन हैं जो दिन की रोशनी में शहरों में भी कभी अकेले घर से बाहर नहीं गई हैं। आज रात का अंधेरा है, आज अकेली और तन्हा है, और आज करबला का जंगल और बन है, दोनों बहने हैं। कहीं बच्चे रो रहे थे उनको लेके आई, कहीं बच्चे सो रहे थे उनको लेके आई, और कहीं वही रिवायत जो अभी आपने सुनी। एक बार ये देखा कि औलाद अकील के दो शहजादे एक झाड़ी के नीचे गले में बाहें डाले सो रहे हैं। ज़ैनब ने कहा कुलसुम आहिस्ता चलो, आहिस्ता चलो, ऐसा ना हो बच्चों की आंख खुल जाए, दोबारा नींद नहीं आएगी। करीब पहुंची तो देखा ये सोते हुए बच्चे नहीं है, नन्ने नन्ने इमाम साहबे सीने पर घोड़ों की टापों के निशान, घोड़े दौड़े थे बच्चे उसकी लपेट में आ गए, सीने पे घोड़ों की टापों के निशान। ज़ैनब ने कहा कुलसुम बहन घबराना नहीं, परेशान ना होना, अगर अब्बास व हुसैन न रहे तो क्या हुआ, हम तो हैं। एक लाशा तुम उठाओ, एक लाशा मैं उठाती हूँ। झुकी मैंने, एक लाशा ज़ैनब ने उठाया, एक कुलसुम ने उठाया, मगर अब ज़ैनब का दिल भर आया। एक बार बस एक जुमला कहा, फुरात को देखा, फुरात को देखा, एक जुमला कहा, अब्बास तू ना रहा तो तेरी बहनों को लाशें भी उठाना पड़ रहे, हाय मेरा अब्बास। बच्चे जमा किए गए, सोते हुए बच्चे, रोते हुए बच्चे, नन्ने नन्ने लाशें, मगर एक बार ज़ैनब घबरा गई, कुलसुम अरे सारे बच्चे जमा हो गए, मुझे सकीना नजर नहीं आ रही। अरे मेरी सकीना, भैया जाते वक्त सकीना को मेरे हवाले कर गया, अरे मेरे भाई की निशानी सकीना, अरे सकीना नजर नहीं आ रही है, आओ हम सकीना को ढूंढे। तुम फुरात की जानिब जाओ, मैं कत्लगाह की जानिब चलती हूँ। कुलसुम फुरात की जानिब चली, सकीना तो नजर ना आई, जवान भाई का लाशा नजर आ गया। खुदा किसी बूढ़ी बहन को अपने जवान भाई का ऐसा लाशा न दिखाए। और उधर
खुदा आपको जब करबला ले जाए और जो जा चुके हैं वो जो कत्लगाह है, ज़ैनब एक बार सकीना को तलाश करती हुई चली, आवाज देती हुई चली, आवाज देती हुई सकीना फूफी पुकार रही है जवाब दो, अरे अब मैं तुझे तमाचों से बचा लूंगी, अब मैं तुझे कोड़ों से बचा लूंगी। सकीना का जवाब तो ना आया, सकीना की आवाज तो ना आई, हुसैन की आवाज आ गई, ज़ैनब जरा आहिस्ता बोलो, ज़ैनब जरा आहिस्ता बोलो, भाई की आवाज, ज़ैनब भाई की आवाज सुन के चली। देखा मख्तल में बेसर का घोड़ों की टापो तले पामाल लाशा बड़ा है, सर तो नौ के नैजा पे बुलंद हो गया और ये लाशा पड़ा है, और लाशे के सीने पर सर रखे हुए नन्ही सकीना सो रही है। ज़ैनब ने करीब जाके सकीना का बाजू हिलाया, सकीना बेटे यहाँ कहाँ आ गई, घर वालों को छोड़ के जंगल में कोई नहीं सोता है। बच्ची ने तड़प के कहा, लेकिन फूफी अम्मा मेरा बाबा भी तो यही सो रहा है। ज़ैनब कहती है, नहीं सकीना मेरे साथ चलो, यहाँ सारे घर वाले हैं, मगर एक बात तो बताओ, रात का अंधेरा किसी की भी पहचान या चेहरे से होती है या लिबास से होती है, तेरे बाबा का सर काट लिया गया, लिबास लूट लिया गया, न लिबास से पहचान न चेहरे से पहचान, और अंधेरे में कैसे पहचाना ये तेरा बाबा है। कहा फूफी अम्मा, जब खूनी ने तमाचे लगाए, जब शिमर ने कोड़े मारे, मैंने घबरा के फरियाद की, बाबा तेरी सकीना तमाचे खा रही है, बाबा मुझे बचा ले। एक बार इसी बेसर के नाशे से आवाज आई, इलैया इलैया सकीना बेटी यहाँ पे आ, यहाँ तेरा बाबा आराम कर रहा। बाबा ने बुलाया था, बाबा ने, और सकीना को ले जाके सारे बच्चों के साथ लिटा दिया गया, नन्ही बच्ची भी सो गई। और फिर मेरे ख्याल में करबला के वाकये में सैलानियों और बीबियों के दिल पे सबसे ज्यादा कयामत इस वक्त गुजरी होगी। फिर एक मर्तबा पानी आ गया, अब मुझे नहीं मालूम ये पानी कौन लेके आया, ये सौजे हुर की रिवायत सही है कि कहीं और से आया, लेकिन बहरहाल रात के अंधेरे में पानी आ गया। पानी लाने वालों ने आवाज दी सज्जाद को, फरजंदे रसूल हम ये बच्चों के लिए पानी लाए। सज्जाद ने पानी ले लिया, फूफी के करीब आए, और ये सबसे मुश्किल मरहला होगा। कैसे? अगर आपको किसी से बहुत मोहब्बत और वो कोई चीज आपसे मांग रहा है, आप उसको न दे सके, और वो चीज को याद करते करते दुनिया से चला गया, जब भी वो चीज याद आएगी आपको अपना वो मरने वाला याद आएगा। अरे करबला की बीवियों ने पानी देखा, अकबर की मां लैला को याद आया, हाय मेरा अकबर कितना प्यासा था, पानी देखकर कहा होगा, अकबर बेटा तूने बाबा से पानी मांगा, पानी आ गया। फरवा को अपना कासिम याद आया होगा, लेकिन एक बात बताइए, जैसे ही पानी को देखा होगा और रबाब की निगाह अपनी खाली गोद पर पड़ी होगी, क्या कयामत गुजरी होगी। बस अब पहली मर्तबा ज़ैनब को जलाल आ गया, आखिरी जुमले हैं मेरे, वो पहली मर्तबा ज़ैनब को जलाल आ गया। बड़ा सब्र से काम लिया है, बड़ी साबिरा है अली और फातिमा की बेटी, हर मंजिल पर अपने आप को और अपने जलाल को रोका है, जलाल आ गया। सज्जाद बेटा पानी वापस कर दे, मुझे पानी नहीं चाहिए। सज्जाद ने कहा, फूफी अम्मा पानी आ गया है, पानी लीजिए भी और नोश भी कीजिए। सज्जाद बेटा मुझे पानी नहीं चाहिए, मेरा अकबर प्यासा गया, मेरा बास प्यासा गया, मेरा असगर प्यासा गया, मेरा माजाया प्यासा गया, ज़ैनब कैसे पानी पिए। सज्जाद ने कहा, फूफी अम्मा पानी लीजिए और पानी पी लीजिए। अरे सज्जाद क्या बात, कैसे ज़ैनब पानी पिए। जब तीसरी मरतबा सज्जाद ने कहा, फूफी अम्मा पानी पी लीजिए, अब एक बार ज़ैनब ने कहा, सज्जाद मैंने कभी नहीं देखा कि मेरी बात के बाद तूने कभी वो बात दोहराई हो, आज मैं मना कर रही हूं और तू बार बार इसरार कर रहा। सज्जाद ने कहा, फूफी अम्मा बस एक चीज अब आपको दिखाना पड़ेगी एजाज इमामत से, एक बार जरा देखिए। इशारा किया इमामत ने, ज़ैनब ने आसमान पे देखा, जन्नत नजर आ रही है, नहरे कौसर का किनारा नजर आ रहा, रसूल खुदा कौसर के किनारे बैठे,
साकिये कौसर हैदर कर्रार कौसर का पानी लेके आगे बढ़ रहे। हुसैन नाना के सामने खड़े, अली ने कहा अरे मेरे लाल तूने वो जिहाद कर दिया, ले ये कौसर का पानी पी ले। हुसैन ने कहा बाबा मैं पानी नहीं पीऊंगा। बड़ा भाई हसन मुश्तबा आगे बढ़ा। भाइयों में बड़ी बेतकल्लुफी होती है। हसन आगे बढ़े, बाबा मुझे दीजिए। हसन पानी का कूदा, कौसर का पानी लेके बढ़े, भैया पानी पी ले। हुसैन ने कहा भाई हसन मैं पानी नहीं पीऊंगा। रसूल खुदा ने कौसर का जाम हाथ में लिया, आए मेरे बेटे आए मेरे फर्जंद। हुसैन ने कहा नाना मैं कौसर का पानी नहीं पीऊंगा। आखिर में माँ आगे बढ़ी, कलेजे से लगाया, हुसैन तेरा इम्तिहान पूरा हो गया। परवरदिगार ने जो इम्तिहान दी, अब तो कौसर का पानी पी ले। अम्मा मैं पानी नहीं पीऊंगा। फातिमा ने कहा लेकिन बेटा किस लिए? कहा अभी मेरी ज़ैनब प्यासी है, अभी मेरी सकीना प्यासी है, अभी मेरे बच्चे प्यासे हैं। हुसैन कौसर भी नहीं। शाम गरीबा एक बार सज्जाद ने कहा फूफी अम्मा आप देख रही है ना, अगर आपने पानी ना लिया मेरा बाबा कौसर के किनारे भी प्यासा रहेगा। बस अब ज़ैनब ने पानी लिया, चारों तरफ देखा, एक बार सोती भी सकीना को उठाया। सकीना बेटी उठ जाओ। सकीना ने घबरा के आगे खोली, फूफी अम्मा क्या बात है? कहा बेटी बड़ी प्यासी है, पानी ले ले, पानी आ गया है। अरे बच्ची बहुत प्यासी है, पानी का नाम सुना? तड़प के कहा फूफी अम्मा क्या मेरा चचा अब्बास आ गया है? पानी आ गया यानी मेरा चचा अब्बास आ गया। ज़ैनब ने कहा सकीना अब्बास नहीं आए, पानी आ गया, पानी पी ले। सकीना कहती है लेकिन फूफी अम्मा प्यासी तो आप भी है, पहले आप पानी पीजिए। कहा नहीं तुझे पीना। अरे मेरी माँ रबा प्यासी है, कहा पहले तुझे पीना। अरे मेरा भैया सज्जाद बीमार और प्यासा है, कहा पहले तुझे पीना। अरे क्यों? कहा इसलिए कि सबसे पहले छोटे को पानी देते हैं। इतना सुनना था सकीना भी कुछ ना बोली, पानी तो ले लिया, पानी पिया फिर भी नहीं, पानी लेके मख्तल की जानिब दौड़ी। ज़ैनब ने कहा बेटी कहाँ जा रही हो? कहा फूफी अम्मा आप ही ने तो कहा है पहले छोटे को पानी पिलाते हैं, मेरा असगर भैया बहुत प्यासा बहुत छोटा, असगर को पानी पिला के आ जाओ। अला वलानतुल्लाह। السلام على الحسين.